एक जंगल में एक शेर सो रहा था। एक छोटा चूहा खेलते खेलते उसके ऊपर चढ़ गया। शेर जागा और गुस्से में चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने डरकर कहा, मुझे छोड़ दो, मैं कभी आपकी मदद करूंगा। शेर हंस पड़ा लेकिन उसे छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद शिकारी ने शेर को जाल में फंसा लिया। शेर दहाड़ने लगा। चूहा आया और अपने नुकीले दांतों से जाल काट दिया। शेर आजाद हो गया और उसने चूहे का धन्यवाद किया। सीख, कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता, हर किसी की अपनी महत्ता होती है।